नमस्कार साथियों, मैं आपका साथी क्रांतिकारी सुनील, रिवॉल्यूशनरी सुनील। जी हाँ दोस्तों, मैंने एक क्रांति का आगाज़ किया है। पिछले वीडियो में आपने देखा था मुझे, जिसमें मैंने हमारे भारत देश की समस्याओं के बारे में बताया था और आपको कहा था कि आप सोचिए कि इन समस्याओं को कैसे हम कम कर सकते हैं, कैसे दूर कर सकते हैं, इसका क्या सॉल्यूशन हो सकता है। मैंने आपको ये बताया था। तो दोस्तों, क्या आपने सोचा है? जी हाँ दोस्तों, मैंने एक चीज़ सोची है। मैंने एक सोचा इसका एक सॉल्यूशन कि क्या हम करें, क्या करूँ मैं। जी हाँ दोस्तों, ये अपने आप से प्रश्न पूछा मैंने और आप भी अपने आप से ये प्रश्न पूछिए और इसको आपके जीवन धारण करना है कि क्या करूँ मैं कि मेरा देश परफेक्ट बने, सोने की चिड़िया बने और इस देश को हम पूरे विश्व में नंबर 1 बनाएं दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, मैंने ये एक क्रांति चक्र का निर्माण किया है। ये मेरे जीवन में, आपके जीवन में, हम सबके जीवन में इसको धारण करना है ताकि इस देश को हमें परफेक्ट बनाना है। तो हाँ, जी हाँ दोस्तों, इसको ध्यान से देखिए। ये 9 कदम हैं। जी हाँ, 9 पड़ाव हैं, 9 चक्र हैं। इसलिए इसका नाम दिया है मैंने रिवॉल्यूशन साइकिल, रिवॉल्यूशन सर्कल। जीवन क्या है ये? क्रांति चक्र। जी हाँ दोस्तों, देखिए इसमें 9 कदम क्या क्या हैं। पहला कदम है खुद पे कार्य करना है। दूसरा कदम है डिपेंडेंसी खत्म करना है। तीसरा है मानसिकता को बदलना है। चौथा है खुद की समस्या को जानना है। पांचवा है देश की समस्या को जानना है। छठा है लाइफ का मैनेजमेंट करना है। सातवां है लक्ष्य बनाना है और आठवां है लक्ष्य को योजनाबद्ध तरीके से हासिल करना और नौवां है गर्व करना। जी हाँ दोस्तों, अब हम लेते हैं। पहला है खुद पे कार्य करना। जी हाँ दोस्तों, हमें खुद पे कार्य करना होगा कि मैं समाज को क्या देता हूँ, समाज से क्या लेता हूँ, मेरे आचार से, मेरे विचार से, मेरे आहार से, मेरे व्यवहार से, मेरी सोच कैसी है, उस पर मुझे विचार करना है। क्या मैं नेगेटिव सोच देता हूँ, क्या मैं पॉजिटिव सोच है, मैं समाज में क्या देता हूँ, मेरे पर क्या इफेक्ट पड़ता है, बारीकी से बारीकी न्यूज़पेपर क्या पढ़ता हूँ, सोशल मीडिया पर कितना टाइम बिताता हूँ, किस तरह के विचार देता हूँ, किस तरह के विचार लेता हूँ, हर चीज़ पर आपको ध्यान देना है, कार्य करना है। दूसरा है डिपेंडेंसी को खत्म करना है। जी हाँ दोस्तों, सेल्फ डिपेंड बनना है, सेल्फ मोटिवेट करना है अपने आप को। इसलिए तो उसका नाम दिया है सेल्फ रिवॉल्यूशन। इसका नाम क्या है? जी हाँ, आपको आत्मनिर्भर बनना है। जो भी भारत के सामान हो, जो जीरो टेक्नोलॉजी वाले हैं, जैसे साबुन हो गया, बिस्किट हो गया, खाने पीने के सामान हो गए, सब भारतीय खरीदना है, विदेशी कंपनी का नहीं खरीदना है। और जो बाहर की टेक्नोलॉजी है, बाहर की टेक्नोलॉजी को, जो आउटडेटेड टेक्नोलॉजी, उसको कभी इस्तेमाल नहीं करना है, ना अडॉप्ट करना है। खुद की टेक्नोलॉजी हमें इनोवेट करना है, टेक्नोलॉजी में हमें आगे बढ़ना है। जी हाँ दोस्तों, ये हो गया दूसरा पॉइंट। तीसरा है मानसिकता को हमें चेंज करना है, मानसिकता को चेंज करना है। जी हाँ, आज हमारी जो सोच है वो है करेक्टिव, हमें क्या करना है, उसको प्रोएक्टिव करना है। जी हाँ दोस्तों, कोई भी समस्या है उसके पहले हमें प्रोएक्टिव एक्शन प्लान करना है ताकि इस देश की में कोई भी समस्या का क्या हो, यहाँ पे आगमन ना हो। जैसे कोरोना वायरस आ गया, ऐसे कोई भी दूसरी समस्या ना आए। क्योंकि कोरोना वायरस क्यों आया? क्योंकि हम करेक्टिव थे। अगर हम प्रोएक्टिव होते तो उसको हम एयरपोर्ट से भगा देते बाहर, समझे? तो जी हाँ दोस्तों, आपको नेगेटिव से पॉजिटिव सोच में लेके आना है। आपको कोई भी समस्या का नुकसान होने के पहले ही प्रोएक्टिव एक्शन लेना है, इसे बोलते हैं प्रोएक्टिव। जी हाँ, चौथा है आपको खुद की समस्याएं, जीवन की खुद की समस्याएं आपको जानना है। जी हाँ दोस्तों, क्या क्या समस्या है, क्या हेल्थ की समस्या क्या है, वेल्थ की समस्या क्या है, किससे कोई रिलेशन खराब है, क्या है, क्या प्रॉब्लम है, आपको जानना है बारीकी से, उसके रूट काज जानना है और उसको खत्म करना है। जिस तरह से खुद की पसंद थी उस तरह से देश की समस्याएं जानना है। 5वीं समस्या क्या है? देश की समस्या को जानना है कि मेरे देश की समस्याएं क्या है, उसके रूट काज क्या है। जो मैंने पिछले बताया था, गरीबी क्या है, बेरोजगारी क्यों है, भूखमरी क्यों है, उसके रूट काज जानना है आपको और उस पर भी आपको एक्शन लेके ख़त्म करना है। जी हाँ दोस्तों, अगला है लाइफ मैनेजमेंट करना, खुद के जीवन का लाइफ मैनेजमेंट करना है कि अगले 5 साल में मेरी लाइफ क्या होगी, अगले 3 साल बाद मेरी लाइफ क्या होगी, मैं जीवन में क्या चाहता हूँ, आज किस पद पे हूँ, क्या पोजीशन चाहिए मुझे, मैं नौकर हूँ तो मुझे क्या मालिक बनना है। जी हाँ दोस्तों, जो नौकरी करते हैं वो नौकर कहलाते हैं और जो बिजनेस करते हैं वो मालिक कहलाते हैं। तो ये देश मालिकों का देश था, हमें वापस मालिक बनना है ताकि हम वापस व्यापार करें, वापस सोना है, इसलिए देश सोने का चिड़िया कहलाए। जी हाँ, अगला हमारा पॉइंट क्या है?
कि इस लाइफ मैनेजमेंट को करने के लक्ष्य होना चाहिए। जी हाँ, अगर हमारे जीवन में कोई लक्ष्य नहीं है तो हमारा जीवन पशु के समान है। तो हमें लक्ष्य बनाना है, जितनी भी समस्याएं हैं उसका हल ढूंढना है, सॉल्यूशन ढूंढना है और उसके अकॉर्डिंग लक्ष्य बनाना है ताकि हम इस देश को परफेक्ट बनाएं। जी हाँ दोस्तों, नए नए काम करना है, हर क्षेत्र में आगे बढ़ना है। अगला क्या है कि जो हमने लक्ष्य बना लिया है अब उसको हमें योजनाबद्ध तरीके से मतलब प्लान करना है, डू करना है, एक्शन करना है, रिव्यू करना है, चेक करना है, वापस रिव्यू करना है, प्लान करना है, डू करना है, चेक करना है, इसको बार बार दोहराना है ताकि हमें काम में परफेक्शन मिल जाए। जी हाँ, एक प्रिंसिपल है भगवत गीता का, उसको हमें फॉलो करना है। कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन मा कर्म फल हेतुर्भू माते संगोष्ठ कर्मणि। जी हाँ, कोई भी कार्य करें तो इसका अर्थ है कि फुल्ली डिवोशन करें, फुल्ली समर्पण दें, फुल्ली डेडिकेट होकर काम करें तो जरूर सफलता मिलेगी। और कंटिन्यूस काम करें, निरंतर से काम करें तो जरूर सफलता मिलेगी। ताकि हम मिलजुल के काम करना है, इस देश को हमें परफेक्ट बनाना है। और अगला है दोस्त है 9 पॉइंट, गर्व करना। जी हाँ, हमें आजकल हमें गर्व करना छोड़ दिया है। हमें बस नेगेटिव बातें याद आती है कि हमारे देश में कुछ है ही नहीं, हम गरीब है। नहीं दोस्तों, आज भी हमारा देश हर क्षेत्र में आगे है, कुछ कुछ क्षेत्रों में आगे है। अध्यात्म में मेरा देश नंबर 1 है, योग में मेरा देश नंबर 1 है, स्पेस में मेरा दोस्त नंबर 1 है और मेरा देश की वीर गाथा में नंबर में है। यहाँ पे ऐसे ऐसे लोग पैदा हुए, महान हस्तियाँ पैदा हुई हैं। आप उनको पढ़ेंगे, सुनेंगे, दंग रह जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, मेरे अगले वीडियो का इंतजार कीजिए। मैं आपको इस भारत का 10,000 वर्ष पुराना आज से लेके इतिहास बताऊंगा, जिसमें देखकर आपका सीने का चौड़ा हो जाएगा, आपका ये जो आपका दिल है और मजबूत हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अगले वीडियो तक मेरे साथ बने रहिए। मैं आपका सीना मजबूत कर दूंगा, आपके दिल में क्रांति जगा दूंगा। साथियों, अभी तक मैंने आपको सब कुछ बता दिया है, तो आपसे मेरी ये रिक्वेस्ट है कि इस रिवॉल्यूशन में मेरे साथ दीजिए और इस वीडियो को आप जन जन तक फैलाइए ताकि सबके मन में एक देशभक्ति की क्रांति की भावना जाग जाए और इस देश को वापस परफेक्ट बनाने के लिए सब लोग कार्य करें, सोने की चिड़िया वाला वापस देश बनाने के लिए कार्य करें। इसी के साथ अगले मेरे वीडियो का इंतजार कीजिए। जय हिंद, जय भारत।